before exams we started with the sorry before holidays we started with the chapter acid bases and salts, and we did the general definitions of acid and bases, what indicators we can use for the acid and bases, okay, and we did some reactions of acid with metals with carbonates, okay. So ek bari unko quickly revise kar lete hain pehle reactions ko. मैं रिएक्शन ही करवाऊंगी जनरल रिएक्शन ऑफ अ मेटल विद एन एसिड राइट सो व्हेनेवर एसिड दे रिएक्ट विद मेटल दे गिव यू सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन गैसेस फॉर्म लाइक इफ वी टेक द एग्जांपल ऑफ एनी मेटल सपोज जिंक एंड एनी एसिड लाइक HCl हाइड्रोक्लोरिक एसिड ओके सो द सॉल्ट प्रोड्यूस विल बी ZnCl2 along with the production of the hydrogen gas okay so hydrogen gas it burns with pop sound and then you can test it okay so agar pop sound produce ho rahi hai that means hydrogen gas produce hui hai so in the same way you can give any metal like we can give the example of HCl and magnesium so it will be MgCl2+ hydrogen gases okay so iron zinc magnesium copper any metal you can use okay but the central idea will be same that metal with acid they will give you salt and hydrogen gas okay so in the similar way the metals they react with bases also but they are only you can say some of the bases that react with metals okay to bahut zyada reaction nahi hoti hai inki jaise acids jo hain right they react with wide variety of metals but yahan par jo aapke bases hain wo wide variety of metals ke sath react nahi karte hain the first example is NaOH+ zinc again they will be giving you salt and hydrogen gas will be produced okay but yahan par jo wo salt produce karte hain wo thoda sa different hota hai That is the sodium zincate. That is Na2ZnO2. Okay, so this is the sodium zincate. In the similar way, if you bring about the reaction of NaOH with aluminium in the presence of water, okay. So again, that will be giving you sodium metal aluminate. Okay, so with the formula of NaClO2, and hydrogen gas will be produced. So this is sodium meta aluminate. Okay, so this is the reaction of acid with the metals. Now coming to the second reaction. ये हमने सारी कर ली हुई हैं. I'm just giving you the overview. Right. Next is reaction of acid. With metal carbonates and bicarbonates. Okay. So here we will be taking the example of metal carbonate as Na2CO3 ki hum reaction karenge agar HCl ke sath suppose if we are doing the reaction of NaOH with HCl so this is metal carbonate and it is going to give you again salt to milega hi milega but uske sath yahan pe carbon dioxide aur water jo hai wo bhi produce hoga okay so this reaction it leads to the formation of salt carbon dioxide and water to complete kar lete hain is reaction ko carbon dioxide aur water to same hi rahega hamara salt form will be NaCl okay now how we are going to test this carbon dioxide form to bahut common test aap karke aate ho choti classes mein bhi By passing this carbon dioxide gas through lime water,
दैट इज अ सॉल्यूशन ऑफ कैल्शियम हाइड्रोक्साइड. ओके, तो हमने इसको लाइम वाटर में से पास करवाना है एंड द लाइम वाटर इट विल टर्न मिल्की ड्यू टू द फॉर्मेशन ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट प्लस वाटर विल बी प्रोड्यूस. नाउ इफ यू एड टू मच ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, ओके, सो दिस मिल्कीनेस इट विल डिसअपीयर. अगर बहुत ज़्यादा आप कार्बन डाइऑक्साइड एक्सेस में डाल दोगे तो व्हाट विल हैपन, ये जो मिल्कीनेस हुई है ये डिसअपीयर हो जाएगी. ओके, सो यू कैन रीड इट, फिर मैं नीचे नहीं लिखूंगी, राइट. सो द मिल्कीनेस इट विल डिसअपीयर. Right? So why it disappears? Because it leads to the formation of calcium hydrogen carbonate. So calcium carbonate से क्या बन गया है? Calcium hydrogen carbonate form हो गया है. इसीलिए जो milkiness थी ये disappear हो गई है. Okay? So that's why this milkiness it disappears. Because from the calcium carbonate, it leads to the formation of calcium hydrogen carbonate. Right? So this can be one more question for you. After that, we discussed about the acid and bases reaction. That how? Acids, they react with bases. यू ऑल नो, छोटी क्लासेस से भी आप ये रिएक्शन पढ़ के आते हो. सो दिस इज अ टाइप ऑफ न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन. वेयर अ एसिड इट रिएक्ट्स विद बेस टू फॉर्म सॉल्ट वॉटर अलॉन्ग विद दैट सम अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी इज ऑल्सो प्रोड्यूस्ड. ओके, so you can give any of the example like HNO3 produce करा के देख लेते हैं. okay, HNO3 की अगर आप reaction करो NaOH के साथ, so the salt will be NaNO3. हमने simply कुछ नहीं करना है, base का OH बाहर निकालना है और acid का H बाहर निकालना है. rest whatever left we have to combine it, NaNO3 plus water. Next reaction you have to do H2CO3 plus KOH. H2CO3 is known as carbonic acid. So please do this reaction beta. Okay. सो सेम थिंग वी हैव टू डू, बेस का OH बाहर निकालना है और एसिड का एक H बाहर निकालना है, ठीक है. बट यहाँ पर दो H है तो ये दोनों के दोनों बाहर जाएंगे तो हमारे पास टू वाटर मॉलिक्यूल्स विल बी फॉर्म्ड. ओके, सो यहाँ पे थोड़ी सी बैलेंसिंग का भी आपने देख लेना है बिकॉज हमने हाइड्रोजन जितने हैं वो सारे ही बाहर निकालने हैं. ओके, सो K2CO3 विल बी फॉर्म्ड प्लस वाटर. ये क्रिस क्रॉस फॉर्मूला से ही आपको आएगा बेटा जो आप 9th में पढ़ के आए हो. देखो K पॉजिटिव होता है, CO3 2 नेगेटिव होता है, तो जब आप इसको क्रिस क्रॉस करोगे तो यू विल बी गेटिंग K2 एंड CO3. ओके, तो जो आप 9th में केमिकल फॉर्मूलास पढ़ के आए हो उनको ही हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं. ओके, बिकॉज दीज केमिकल रिएक्शन इन सब में जो आयंस है दे आर हैविंग सम चार्ज, तो वो उन चार्ज के अकॉर्डिंग ही जो है वो आपको ऐसे फॉर्मूलाज मिलेंगे. कमिंग टू द नेक्स्ट पार्ट, नाउ फ्रॉम हियर द न्यू टॉपिक विल बी स्टार्टेड, रिएक्शन ऑफ मेटालिक ऑक्साइड्स विद एसिड्स.
From the lower classes, you will be studying 8th में, I know and I remember also कि मैंने आपको ये पढ़ाया हुआ है that metallic oxides they are basic in nature. पढ़ा हुआ है हमने कि जो metal के oxides होते हैं वो basic होते हैं. अब जैसे metal ले लेते हैं sodium, metal ले लेते हैं magnesium, calcium, aluminium. These all are metals. Okay? These all are metals. You agree with this thing? Right? Whenever we are going to form their oxides or hydroxides, so they are basically what nature? They are of basic nature, like Na2O, MgO, CaO, Al2O3. These all oxides, they are basic in nature. एल्यूमिनियम करा देते हैं वो एम्फोटेरिक में चला जाता है. तो कैल्शियम तक अगर हम देखें सो दे आर हैविंग द बेसिक ऑक्साइड. ओके, अब ये चीज हो गई बेसिक. बेस की रिएक्शन कर रहे हैं हम किसके साथ? एसिड के साथ. रिएक्शन ऑफ ए एसिड विद अ बेस. सो ये तो अभी हम पढ़ के आए हैं, दैट इज द न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन. Reaction of an acid with base. So let us take an example of Na2O. That is our base. Iski reaction hum karenge with HCl, suppose. ठीक है? Iski reaction agar hum HCl ke saath kar rahe hain. So what we will be getting? क्या मिलेगा हमें बेटा? ये साथ में हम उनके स्टेट्स लिखते हैं. जैसे ऑक्साइड है डैट विल बी प्रेजेंट इन द सॉलिड स्टेट, राइट? और ये जो HCl है डैट विल बी प्रेजेंट इन द एक्वस स्टेट. ओके, सो व्हाट आई एम राइटिंग देयर स्टेट्स. तो Na2O, HCl एसिड है और ये बेस है, तो इसमें आपको क्या देना है? सॉल्ट. सॉल्ट विल बी NaCl प्लस वाटर. Okay, so this is how the reaction will proceed. Now do the reaction with copper oxide. Copper oxide ki reaction kijiye with HCl. Yes, beta, do this reaction. Aqueous solutions, beta, the solutions that are prepared in water. जो सॉल्यूशंस हम पानी में प्रिपेयर करते हैं उनको हम एक्वा सॉल्यूशंस कहते हैं. ओके बेटा, कंप्लीट दिस रिएक्शन. कॉपर ऑक्साइड दैट इज एक्चुअली अ बेस, इट रिएक्ट्स विद HCl. व्हाट इट इज गोइंग टू गिव यू? So that will be copper chloride and water. Very good, Harjot. Kanishka, check the formula, beta. Chemical formula, zarur check karo apne. Check the chemical formulas, beta. Copper yahan par two state mein present hai. Right? तो CuCl2 होना चाहिए था, क्योंकि अगर ये वन स्टेट में प्रेजेंट होता तो ये फॉर्मूला जो था वो कुछ ऐसा बनना था. ओके, इफ द कॉपर इज इन वन स्टेट तो ये फॉर्मूला कुछ ऐसा होना था. अब क्योंकि दोनों के ऊपर कोई नंबर नहीं है तो डैट मीन्स इसका टू इसके टू के साथ क्या हो गया? कैंसिल हो गया, राइट? So it will be CuCl2 and water. Neutralization reaction, salt plus water, right? अब दूसरा करते हैं reaction of, जैसे हमने metallic oxides की reaction की है. अच्छा, एक और reaction करके दिखा दो मुझे पहले. PbO या इसकी करो, CuO plus H2SO4. Do this reaction, beta.
ये रिएक्शन करो, CuO H2SO4. Now I have given you that copper is in two state. तो टू स्टेट के अकॉर्डिंग फॉर्मूलाज बताने हैं मुझे. सो दिस इज राइट, CuSO4 प्लस वॉटर, क्योंकि SO4 पे भी टू चार्ज है और Cu पे भी टू चार्ज है. ओके, यस. सो इन द सिमिलर वे नाउ वी आर गोइंग टू डू द रिएक्शन ऑफ नॉन मेटालिक ऑक्साइड्स. अब देखते हैं नॉन मेटालिक ऑक्साइड्स की रिएक्शन किसके साथ होगी. सबसे पहले नॉन मेटल्स की अगर बात करें तो इसमें हम लेते हैं फॉस्फोरस, कार्बन, ऑक्सीजन, राइट, सल्फर, नाइट्रोजन, ये सारे हमारे नॉन मेटल्स होते हैं, राइट. यू हैव स्टडीड दिस इन 8th स्टैंडर्ड. अब इनके हमने बनाने हैं ऑक्साइड. जैसे फॉर एग्जाम्पल इफ विल बी फॉर्मिंग द ऑक्साइड ऑफ कार्बन, इट विल बी कार्बन डाइऑक्साइड. सल्फर का बनाएंगे तो इट विल बी SO2. नाइट्रोजन का है NO2. फॉस्फोरस के ऑक्साइड्स होते हैं P2O3, P2O5, राइट. तो अब हम इनकी रिएक्शन करेंगे. अब आपने, यू हैव स्टडीड दिस थिंग इन द लोअर क्लासेस, दैट व्हाट आर द मेन कल्प्रिट्स फॉर द एसिड रेन. कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर, कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है, ये गैसेस, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड. कार्बन मोनोऑक्साइड इज प्रोड्यूस फ्रॉम द एग्जॉस्ट, केमिकल एग्जॉस्ट, ठीक है. तो यानी कि ये जो चीजें, जो गैसेस बन रही हैं, दे एग्जिबिट द एसिडिक कैरेक्टर, राइट. तो नॉन मेटालिक ऑक्साइड्स कैसे होते हैं? नॉन मेटालिक ऑक्साइड्स कैसे होते हैं? दे आर एसिडिक इन नेचर. ओके, नॉन मेटालिक ऑक्साइड्स दे आर एसिडिक इन नेचर. तो नॉन मेटालिक ऑक्साइड्स की रिएक्शन किसके साथ करेंगे फिर हम? बेस के साथ. अगेन दैट कम्स अंडर द कैटेगरी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन. सो लेट अस टेक अ नॉन मेटालिक ऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड ले लेते हैं. इसकी रिएक्शन करते हैं विद NaOH. ओके, अगेन वाटर विल बी फॉर्म. एक तो वाटर बनना ही बनना है. What can be the other product now? इसमें से पॉजिटिव आयन है सोडियम, तो सोडियम को आगे रखेंगे पहले, राइट. तो Na के साथ कुछ बनेगा. ये तो कार्बन और ऑक्सीजन है. ऑक्सीजन जो है यहाँ पर वाटर फॉर्मेशन कर देंगे, राइट. सो वी आर लेफ्ट विद कार्बन ऑल्सो, राइट. तो Na2CO3, यानी कि कार्बोनेट के साथ ये चीज बन जाएगी. ओके, कार्बोनेट के साथ ये चीज आएगी यहाँ पे. सो यू विल बी गेटिंग Na2CO3 एंड वाटर. बैलेंसिंग आपने कर लेनी है खुद. डू द सिमिलर रिएक्शन फॉर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड. डू द सिमिलर रिएक्शन फॉर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड. हाँ जी बेटा, क्या आंसर है इसका विद कैल्शियम हाइड्रोक्साइड? सो दैट इज कैल्शियम कार्बोनेट प्लस वाटर. वेरी गुड. सो सी ए एज इट इज, ये CO2 जो है वो CO3 में चेंज हो जाएगा एंड यू विल बी गेटिंग वाटर ऑल्सो. Okay, so CaCO3 plus water is your answer. So in this way, metallic oxides and non-metallic oxides, they react to give the neutralization reaction. Okay, agar metallic oxide hai, so they are basic in nature, they will be reacting with acid. Agar non-metallic oxide hai, they are acidic in nature, they will be reacting with the bases. Okay, now coming to the next topic. Since we have studied from the very first reaction, the reaction of acid with metals, reaction of base with metal,
तो हम यही पढ़ रहे हैं कि जब भी एसिड जो है वो मेटल के साथ रिएक्ट कर रहा है या बेस जो है वो मेटल के साथ रिएक्ट कर रहा है, दे आर प्रोड्यूसिंग सम सॉल्ट अलोंग विद द हाइड्रोजन गैस, राइट? दे आर प्रोड्यूसिंग सम सॉल्ट. सॉल्ट, इट डिपेंड्स ऑन द टाइप ऑफ एसिड एंड मेटल व्हाट वी आर चूजिंग, और बेस एंड मेटल व्हाट वी आर चूजिंग, बट हमेशा हाइड्रोजन गैस तो फॉर्म हो ही रही है साथ में, चाहे जो मर्जी एसिड ले रही हूँ मैं, चाहे HCl ले रही हूँ, H2SO4 ले रही हूँ, HNO3 है, और वॉट एवर बेस आई एम टेकिंग, NaOH ले लिया, राइट, एल्यूमिनियम का कोई डेरिवेटिव ले लिया है मैंने, पोटाशियम ले लिए हैं, पोटाशियम हाइड्रोक्साइड. सो कुछ भी अगर मैं बेस या एसिड ले रही हूँ, उसके साथ कोई भी मेटल रिएक्ट करवा रही हूँ, व्हाट आई सी इज कि हाइड्रोजन गैस सब में प्रोड्यूस हो रही है, इररिस्पेक्टिव ऑफ द टाइप ऑफ एसिड, बेस एंड मेटल. तो डैट मीन्स इन एसिड में और इन बेस में कुछ ना कुछ चीज तो कॉमन है, एसिड और बेस में कुछ ना कुछ चीज कॉमन है, जिसके कारण हर एक टाइप का एसिड और हर एक टाइप का बेस जो है वो हाइड्रोजन गैस लिबरेट कर रहा है. ओके, सो व्हाट इज दैट कॉमन थिंग? हाँ जी, व्हाट इज दैट कॉमन थिंग? So let's find out the answer of this question, that what do acids and bases they have in common. तो उसके लिए हमने एक एक्टिविटी कंडक्ट करनी है. एक बीकर लेना है. ओके, बीकर में हमने डिफरेंट डिफरेंट सॉल्यूशंस लेने हैं. यू कैन टेक एनी ऑफ द सॉल्यूशन. ओके, तो इसमें हमने एक रबर कॉर्क लगाना है एंड द सॉल्यूशन वी विल बी टेकिंग. अब हमने चार डिफरेंट डिफरेंट सॉल्यूशंस लेने हैं. फर्स्टली वी विल बी टेकिंग HCl, H2SO4, ग्लूकोज लेंगे एंड एल्कोहल लेंगे. सो वी विल बी टेकिंग दीज फोर सॉल्यूशंस. अब ये जो मैंने रबर कॉर्क लगाया है, इसके ऊपर मैं दो आयरन नेल्स फिक्स करूंगी. आई विल बी फिक्सिंग टू आयरन नेल्स ओवर इट. ठीक है, अभी आपको थोड़ा सा आइडिया लग गया होगा डेट व्हाट आई एम गोइंग टू डू, राइट? सो आई विल बी कनेक्टिंग दीज आयरन नेल्स विद अ स्विच एंड अ बैटरी, राइट? तो मैं इसको बैटरी के साथ कनेक्ट करने लगी हूँ. क्लियर? बल्ब अटैच कर लेते हैं यहाँ पे. सो वट यू विल सी, हमने सबसे पहले इसमें HCl लेना है. जब मैंने इसमें HCl लिया और पूरा सर्किट मैंने ऑन किया, ओके, पूरा सर्किट मैंने क्लोज कर दिया, राइट, वट यू ऑब्जर्व दैट द बल्ब ग्लोज, जो बल्ब था वो ग्लो करने लग गया फॉर HCl. सेम जब मैंने दूसरा सॉल्यूशन लिया H2SO4 का, अगेन बल्ब जो था वो ग्लो कर गया. But when I take glucose and alcohol, in that case the bulb didn't glow. So why this happens? इन दोनों के लिए तो reaction हो गई, current pass हो गया, but जब मैंने यही reaction glucose और alcohol के लिए की तो ये bulb जो है वो glow नहीं हुआ. That means जो current था वो produce नहीं हुआ. Now what can be the reason? अब आप लोअर क्लासेस से ही पढ़ते आते हो कि जो करंट है इट इज़ ड्यू टू द मूवमेंट ऑफ द आयंस. ओके, फ्री आयंस होते हैं. फ्री आयंस जो है वो मूव करते हैं फ्रॉम वन डायरेक्शन टू द अदर डायरेक्शन, राइट? एंड दिस कॉन्स्टिट्यूट्स अ करंट, राइट? सो दैट मीन्स कि क्या इनके लिए आयंस प्रोड्यूस नहीं हुए होंगे? इसका तो यही मतलब होगा ना, इफ दे आर नॉट able to glow the bulb, that means in these cases there are no free ions present. So actually this is the case in case of HCl and H2SO4. In case of HCl and H2SO4,
what happens is aqueous solution of HCl and aqueous solution of H2SO4, that means sulfuric acid, it gives you H positive ion and Cl negative ion. What it gives you? H positive ions and Cl negative ion. Dissociation हो जाती है इन आयंस की, ये आयंस टूट जाते हैं इन पॉजिटिव एंड नेगेटिव आयंस. सेम फॉर द H2SO4. अब यहाँ पर 2H है तो 2H पॉजिटिव आयंस प्रोड्यूस होंगे अलोंग विद SO4 2 नेगेटिव आयंस. ओके, तो डैट मीन्स ये जो आयंस प्रोड्यूस हुए हैं इस एक्वा सॉल्यूशन में ये मूव किए. ओके, सो व्हेन दे मूव दे लीड टू द फॉर्मेशन ऑफ द करंट ड्यू टू विच द बल्ब ग्लोज, बट दैट डिडंट हैपन फॉर द ग्लूकोज एंड द अल्कोहल. इसका मतलब ग्लूकोज और अल्कोहल जो हैं वो आयंस प्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं, दे आर नॉट एबल टू प्रोड्यूस एच पॉजिटिव आयंस और फ्री आयंस. ओके, क्लियर बेटा? राइट, सो फ्रॉम दिस व्हाट वी कंक्लूड दैट एसिड्स दे ओनली शो देयर एसिडिक कैरेक्टर बिकॉज ऑफ द आयनाइजेशन, बिकॉज ऑफ द डिसोसिएशन, राइट, इन द एक्वा सॉल्यूशन. तो जब भी हम इनका एक्वा सॉल्यूशन लेंगे तो ये जो आपके हैं ये क्या कर जाएंगे, दे विल बी डिसोसिएटेड एज पॉजिटिव एंड द नेगेटिव आयंस. ओके, एंड सिमिलर इज द केस फॉर द बेसिस. तो एसिड जो है वो आपको एच पॉजिटिव आयन देते हैं और बेस आपको क्या देते हैं, ओ एच नेगेटिव आयंस. सो इन द सिमिलर वे इफ आई राइट डाउन द डिसोसिएशन ऑफ एन ए ओ एच, डिसोसिएशन का मतलब है तोड़ना किसी को. तो अगर ये टूटेगा आयंस में इट विल बी गिविंग यू एन ए पॉजिटिव आयन and OH negative ion. Same for KOH, MgOH twice. Same for CaOH twice. Okay, तो यहाँ पर आपका K positive and OH negative बन जाएगा, Mg2 positive. Okay, लिख देते हैं यहाँ पे K positive. OH negative बनेगा यहाँ पे. For magnesium you will be getting Mg2 positive and 2 OH negative. And same for the calcium. Okay, so acids they give H positive ion in aqueous solution and bases they give OH negative ions in the aqueous solution. तो जब भी आप एसिड या बेस को पानी में डालोगे तो वो आपको आयंस देंगे एंड दीज आयंस दे विल गिव राइज टू द करंट फॉर्मेशन. इसीलिए जो करंट था वो फॉर्म हुआ, राइट, और जो बल्ब था वो ग्लो कर गया, राइट. अब नेक्स्ट थिंग है दैट Do the acid and bases they require an aqueous medium? क्या लगता है आपको कि हमेशा एसिड को अपना एसिडिक कैरेक्टर शो करने के लिए पानी की जरूरत रहेगी या नहीं? Yes. What do you think? Right. So ions के लिए whenever we are going to have ions or if we want to prepare ions, right? So ions are only produced in the aqueous solution, right? Pani ke saath ye milke kya karenge? They will be forming the ions where H positive, jo humne H positive banaya hai, they will be not singly existing as H positive. H positive jo hote hain wo water ke saath combine karke kya banate hain? Hydronium ion. What they form is, they form hydronium ion.
ओके तो याद रखना है आपने कभी भी एच पॉजिटिव आयन जो है वो सिंगली एग्जिस्ट नहीं करेगा. ओके इट विल ऑलवेज कंबाइन विद वन वाटर मॉलिक्यूल टू गिव यू हाइड्रोनियम आयन H3O पॉजिटिव आयन राइट दिस वी नोन एज हाइड्रोनियम आयन. आइदर यू कैन राइट डाउन H पॉजिटिव और आइदर यू कैन राइट डाउन H3O पॉजिटिव. ठीक है जी राइट. सो नेक्स्ट टॉपिक वी विल बी कंटिन्यूइंग टुमारो. तो आपने यहाँ तक पढ़ लेना है अच्छे से.